जय हिंद जय भारत। एक बार फिर पवन चौहान। जिले में 2 दिनों से हो रही बारिश की वजह से तापमान में आई गिरावट, ठंड का बड़ा प्रकोप। जिले में खांसी जुकाम व बुखार के बड़े मरीज। जिले में ठंड का प्रकोप बढ़ गया। लगातार 2 दिनों से हो रही बारिश की वजह से तापमान में गिरावट देखने को मिली, जिसकी वजह से सड़कों, बाजारों व सार्वजनिक जगह पर लोगों का आवागमन भी कम दिखाई दे रहा है। वहीं जिला कुरुक्षेत्र के हॉस्पिटलों में बढ़ती ठंड की वजह से खांसी, जुकाम व बुखार के मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। कुरुक्षेत्र के एलएनजेपी अस्पताल के डॉक्टर शैलेंद्र शर्मा ने जानकारी देते हुए बताया कि लगातार 2 दिन से हो रही बारिश की वजह से अचानक से ठंड ज़्यादा बढ़ गई है और लगातार तापमान में गिरावट देखी जा रही है, जिसकी वजह से अस्पताल में खांसी, जुकाम व बुखार के मरीज बढ़ गए हैं। ठंड के कारण लोगों में रक्तचाप होने के कारण पैरालिसिस होने की भी संभावना ज़्यादा रहती है। उन्होंने लोगों से भी अपील करते हुए कहा कि अगर ज़रूरी काम ना हो तो घर से बाहर ना आएं और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें और रात के समय घरों में अंगीठी जलाकर मत सोएं, जिसके कारण ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है। जिसके कारण सर आपके पास किस तरह के मरीजों की बढ़ोतरी हो रही है और क्या यहाँ देखिए, जैसे जैसे आप देख रहे हैं बर्फबारी हो रही है, कल काफ़ी बर्फबारी हुई और हिमाचल प्रदेश में काफ़ी बर्फबारी हो रही है, हरियाणा में भी हुई है, ओले पड़े हैं। इससे ठंड जो है धीरे धीरे बढ़ती जा रही है और अब दिसंबर में जैसे ठंड बढ़ती जाती है तो इससे मरीजों की संख्या में बढ़ोतरी होना स्वाभाविक है। हम देख रहे हैं कुछ दिन 2-4 दिन से जब से सर्दी ज़्यादा बढ़ी है, सांस के मरीजों की संख्या में वृद्धि हुई है, ब्लड प्रेशर के रोगी भी ज़्यादा बढ़े हैं और इस दौरान जो उच्च रक्तचाप के रोगी हैं, जिनको हाई ब्लड प्रेशर है या शुगर के मरीज हैं, उनको अगर घूमने में निकले, सुबह कोशिश करें कि सुबह घूमने ना निकले ठंड में, क्योंकि ऐसे मौसम के अंदर उनकी रक्तचाप में अनियमितता होने से उनको अधरंग का अटैक भी हो सकता है और जिसके चलते उनका जीवन भी खतरे में पड़ सकता है। इसके अलावा आजकल कई लोग जैसे आप देखते हैं कि घरों में सोते समय अपने कमरे में अंगीठी जला के सो जाते हैं और कमरा बंद कर लेते हैं ताकि गर्मी बनी रहे, लेकिन जैसे अंगीठी जलाते हैं तो वो जो आग है वो धीरे धीरे ऑक्सीजन की मात्रा खत्म कर देती है, उस कमरे के अंदर कार्बन मोनोऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है और उससे आपने कई अखबारों में कई घटनाएं भी देखी होंगी कि लोग मौत के कगार पर पहुँच जाते हैं। तो मेरी लोगों से यही अपील है कि सर्दी के मौसम के अंदर सर्दी से बचाव के सारे उपाय रखें। ठंड में अगर घूमने भी निकले पूरे प्रोटेक्टिव मेजरमेंट लेके निकले, कोशिश करें कि ना करें और कमरे में अगर अंगूठी जलाने से परहेज करें। और कई लोग आजकल जब नहाते हैं तो गीजर की गैस से भी कई दुर्घटनाएं हुई हैं, कमरा बंद रहता है, वो गैस लीकेज हो जाती है, तो उससे भी अवॉइड करने की कोशिश करें। उसकी बजाय बिजली से जो पानी गर्म होता है वो फिर भी सुरक्षित है, ये ज़्यादा खतरनाक है। और स्वेटर का प्रयोग करें और ठंड से बचाव करें। सर जो है ठंड बढ़ रही है, इसके कारण सर पैरालिसिस के भी जो है पेशेंट्स कुछ आपके साथ बढ़ रही है? हाँ जी, जैसे मैंने कहा कि जैसे जैसे ठंड बढ़ती है ब्लड प्रेशर की घटनाएं ज़्यादा बढ़ती हैं और जैसे ब्लड प्रेशर बढ़ता है और तो उससे नाड़ी फटने से या ब्लड की जो वेसल्स हैं उनके अंदर क्लॉट होने से भी अधरंग का अटैक हो सकता है, एक तरफ का या दोनों तरफ का। तो ये बिल्कुल एक संभावना रहती है, तो इसलिए लोगों को ठंड में बचाव करना चाहिए ताकि उच्च रक्तचाप, अधरंग, सांस की बीमारियां, इनसे बचा जा सके।